बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स एंड व्यूवर्स, वेलकम टू जॉब्स एमसीक्यूज पेज एंड यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है, मैं आज आप सबको बताने वाला हूं कि ईटा के वगैरह की जो आपने अप्लाई की हुई है तो इसका टाइपिंग टेस्ट किस तरह होगा। तो सबसे पहले मैं आपको लिए चलता हूं ब्राउज़र के ऊपर। तो वहाँ पे मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि आपका टाइपिंग टेस्ट किस टाइप का होगा, कैसा नहीं होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एनटीएस का टाइपिंग टेस्ट जो है वो टाइपिंग मास्टर पे नहीं होता। वो फ्रेंड्स एनटीएस का अपना ख़ुद का एक ऑनलाइन सिस्टम है, उस पे वो लेते हैं। तो वो मैं आप सबको अभी दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से लेते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल की आइकन पे क्लिक करें ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिले। और अपने दोस्तों को भी इनवाइट करें कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो इधर आपने लिखना है एनटीएस टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन। सही है फ्रेंड्स, ये आपने लिखना है। इसमें आपने लिखने के बाद फ्रेंड्स आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि एनटीएस का टाइपिंग टेस्ट इस टाइप का होगा। अगर कभी एनटीएस में आप एलडीसी, यूडीसी या एडिटर वगैरह की जब आ गई तो ये देखो फ्रेंड्स, आप इधर आप देख सकते हैं कि ये आप इस तरह से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। सो आप देख सकते हैं कि मैं थोड़े से इसमें लिख रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं कि इस तरह से आपका टाइपिंग स्पीड है, इस तरह से आपका ये है। ये सब आपको उधर नहीं बताते हैं। सही है फ्रेंड्स, लेकिन आपको सिर्फ इस तरह का पैराग्राफ मिला होगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, जो चेंज पैराग्राफ हो गया, ये देखो फ्रेंड्स नया पैराग्राफ आ गया। इधर से आप एनटीएस की तैयारी कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट की। अब आ जाते हैं ईटा के तरफ। इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ। ईटा की तरफ आ जाते हैं। ईटा का जो टाइपिंग टेस्ट होता है फ्रेंड्स, ये इधर टाइपिंग मास्टर के ऊपर होता है। सही है फ्रेंड्स, टाइपिंग मास्टर के ऊपर जब होता है तो किस तरह से आप करते हैं मैं आपको वो भी दिखाना चाहता हूँ। तो इधर आपने ये देखो फ्रेंड्स, इसमें कोर्स हैं, टाइपिंग टेस्ट हैं। टाइपिंग टेस्ट जो है फ्रेंड्स 10 की टेस्ट ऑल। तो इसमें से आपने आना है ये नहीं, तो ये इसमें से आपने लेसन 12 पे आना है। लेसन 12 पे आने के बाद फ्रेंड आपने टेक्स्ट ड्रिल पे क्लिक करना है। सही है फ्रेंड्स, टेक्स्ट ड्रिल पे क्लिक करने के बाद जैसे आप इधर ड्रिल करोगे तो आपको 5 मिनट का टाइम देंगे। 2 मिनट का भी दे सकते हैं, 5 मिनट का भी दे सकते हैं। तो ये सब जो है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, ये सब आपने इधर टाइप करना है। सही है। एंड ईटा हो गया, पीटीएस हो गया, सीटीएस हो गया, इसमें जितने भी टाइपिंग टेस्ट होते हैं वो सब इसी अंदाज से ही होते हैं। सही है फ्रेंड्स, इसमें आपके सामने या तो कभी किसी का अलग सिस्टम होता है, लेकिन ज़्यादातर इसी से ही लेते हैं। कभी कोई एमएस वर्ड से ले लेता है। एमएस वर्ड पे आपके सामने बोल देता है कि ये पैराग्राफ आपको दिया हुआ है कि ये आप लिख लें, तो भी आपने लिखना होता है। सही है फ्रेंड्स, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी होगी ये वीडियो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिले। अगर किसी को कोई मसला है तो काइंडली मुझे कमेंट्स में बता दीजिए, मैं आपका मसला हल करूँगा। सही है फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिएगा। अब मुझे इजाज़त दीजिएगा एडमिन आरिफ किंग के साथ। अल्लाह हाफिज़।